दोस्तों, जब ये टूरिस्ट अपनी महिंद्रा 4x4 थार इस बर्फीले रास्ते पे लाते हैं, ये थार तो यहीं पे फंस जाती है। वैसे तो ये 4x4 थार है, लेकिन फिर भी ये बर्फीले रास्ते पे तो फंस जाती है। लेकिन अब आगे जो होने वाला है उसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। मगर सच्चाई जानने से पहले अगर आपको भी कार चलाना पसंद है तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तो जब ये थार यहाँ फंस जाती है, वहीं मारुति की जिप्सी आराम से निकल रही थी। वैसे आपकी फेवरेट कार कौन सी है, कमेंट में जरूर बताना।